गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिकालिया में। फ्रेंड्स, आज आपको हम बताएंगे पंखा का सर्किट बंद हो जाता है तो उसे कैसे चेक करें, किस तरीके से ठीक करें। ओके फ्रेंड्स, चलिए तो शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम बल्ब ले लेंगे, उसका सीरीज बना लेंगे। ये हमने पावर में दे दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमने सीरीज बना ली है। अब हम चेक करेंगे इसके सर्किट। एक सर्किट बोल रहा है फ्रेंड इसका, एक सर्किट इसका बंद है। चलिए तो फ्रेंड चेक करते हैं सर्किट कहाँ से बंद है। चलिए फ्रेंड, ये सर्किट यहाँ से बंद है, इसे हम करते हैं ठीक। ओके फ्रेंड्स, एक वायर ले लेंगे फ्रेंड्स, इसको हमने छील लिया है। ठीक है, अब जो हमने जहाँ से हमने चेक किया था स्पार्क हो रहा था, वहाँ से हम एक वायर निकाल लेंगे। ठीक है, अभी हमने वायर निकाल ली है। अब हम ये वायर इधर को डालेंगे और इधर को निकाल देंगे। अब हम यहाँ पर इसे ज्वाइन करते हैं। ये ज्वाइन हो रहा है, ऐसे अच्छी तरह ज्वाइन कर लेंगे। अब ज्वाइन करने के बाद फ्रेंड्स, अब इसे हमने ज्वाइन कर लिया है और ये हमने जैसा कि इधर से निकाला था, इसे हम इस तरीके से खींच देंगे। खींचने के बाद फ्रेंड्स, अब हम इसको यहाँ लेके ये जो हमारा बस्ट हुआ है वायर, इसको हम इस पर लपेट देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, इसको अच्छी तरह लपेटेंगे। अच्छी तरह लपेटने के बाद ठीक है फ्रेंड्स, ये हम तार वायर निकाल ली है। और वायर निकालने के बाद इसको हम यहाँ ले लेंगे और यहाँ लेने के बाद इसको हम अच्छी तरह इस जॉइंट पे ये हमने इस पर लपेट दिया अच्छी तरह। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये लपेटा हमने। ठीक, अब हम इसको अच्छी तरह नीचे को दबा देंगे और दबाने के बाद स्लिप में ही कर देंगे। अब ये हमने स्लिप में कर दिया है इसे। ठीक है, अब इसको हम ये वाली वायर जो जोड़ी हम इसको सीधा ही रखेंगे इससे, ताकि ये इसमें टच वगैरह ना हो। ठीक है, इसको हमने जोड़ लिया है फ्रेंड, जैसा कि मैंने आपको दिखाया है। अब हम चेक करेंगे। ठीक है फ्रेंड, अब हमारी सीरीज चल रही है, दोनों पे चल रही है फ्रेंड। अब हम चेक कर लें करंट तो नहीं आ रहा है, सब पे चेक कर लेंगे करंट तो नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है। ओके हो चुका है फ्रेंड्स। अब हम कॉइल चेक कर लेंगे फ्रेंड्स, कहीं तो कुछ स्पार्क वगैरह कुछ तो नहीं हो रहा है। ओके फ्रेंड्स, अब हम इसको फिट करेंगे। ठीक है, अब इसको हम फिट करेंगे। ये हमने स्टेट रख दिया है। ठीक है, इस तरीके से दबा लेंगे। ठीक है, ऐसे दबा लेंगे। ठीक है, अब इसका घेरा ले लेंगे। ये आ गया घेरा। ठीक है, इस घेरा को हम ऐसे रखेंगे। ठीक है, ये रख दिया हमने घेरा। ठीक है, ये हमने अब लगा दिया है, फिट कर दिया है फ्रेंड्स। ठीक है, अब हम ऊपर वाला कवर उठाएंगे, हम इसको इस तरीके से डालेंगे। अब ये डालने के बाद फ्रेंड्स, ये देखिए, ये देखिए हम कैसा डालना है। ठीक है फ्रेंड्स, हमने डाल लिया है। अब डालने के बाद हम इसको इस तरह दबा के फिट कर लेंगे। ठीक है, ये हमने दबा दिया है। अब दबाने के बाद हम
इसके पेंच लगाएंगे। ये हम लगा रहे हैं पेंच। हमने फिट कर लिया है। इसका कंडेंसर का क्लिप भी हमने खींच दिया है। इसे अच्छी तरह टाइट कर लिया है पूरे को, ये देखिए। ठीक है, कंडेंसर लगाते हैं। चलिए इसके अंदर, ये इसका मेन हो गया, ये इसका सीधा हो गया, मैंने चेक किया हुआ है। ये इसका उल्टा हो गया है। ठीक है, अब हम एक एक करके इनमें खींच देंगे। जो उल्टा है पीला वाला उसे बीच में रखेंगे कॉमन, जो मेन है सबसे ऊपर रखेंगे। ठीक है, अभी हमारा जैसा सीधा चलेगा इसको हम सबसे नीचे में लगा देंगे। ये हमने फिट कर दिया है फ्रेंड्स। ठीक है, अब हम चेक कर लेंगे इसे। ये देखिए, पंखा बिल्कुल ओके है। ये ठीक, ये ठीक है फ्रेंड। ये वीडियो आपको हमारी पसंद आई है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो में हम आपको इसी तरह की जानकारी देते रहें। ठीक है फ्रेंड्स, अपने कमेंट द्वारा हमें बताएं। कोई भी सुझाव, कुछ भी आपको पूछना हो कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओके फ्रेंड, धन्यवाद।